स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सभी जो मेरे वीडियो देख रहे हैं वो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अभी नए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि हमारा नया वीडियो जो है आपको मिलता रहे। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो में। तो अभी एस्प्रेसो का जो रेडिएटर है वो लीकेज हो गया है एक्सीडेंट से। तो अभी ये लीकेज कैसे है, कहाँ से लीकेज है, ये चेक करना पड़ेगा हमें। तो इसीलिए हमें ये रेडिएटर बाहर से कंपलसरी निकाल लिया है, जो असेंबली पूरे निकाल ली है अभी। तो जो उसमें 10 नंबर के 4 बोल्ट आते हैं वो हमें रिमूव करना है समझो। और जो रेडिएटर का फैन है वो हमें निकाल लेना है अभी। उसके बाद ही पता चलेगा कि रेडिएटर कहाँ से लीकेज है। अभी ये जो फैन हमने निकाल लिया है, ये फैन भी डैमेज हुआ है, पर फैन को कुछ नहीं हुआ, उसके कवर को ही डैमेज हुआ है, इसलिए ये फैन चलेगा। अभी देख सकते हैं रेडिएटर हमें लीकेज पता करने के लिए हमें ऐसे नहीं मालूम पड़ेगा, इसके अंदर हमें पानी भरना पड़ेगा और कहाँ से पानी गुजरा उसके बाद पता चलेगा कहाँ से लीकेज है। तो अभी इस रेडिएटर को हमें लगाना है वापस कार में, या कुछ आपके पास है तो जुगाड़ आप भी कर सकते हैं। मैंने कार में लगा दिया है। अभी इसके पीछे जो पाइप लगा रहता है नीचे वो लगा दिया है ताकि वहाँ से पानी निकले नहीं, जहाँ लीकेज है वहीं से पानी निकलेगा। तो आप देख सकते हो ऊपर की ओर से रेडिएटर लीकेज है, तो हमें ये रेडिएटर चेंज करना है। चलो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब